नमस्कार दोस्तों, मेरे घरेलू नुस्खे में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम कई बार छोटे छोटे बच्चों को सर्दी खांसी होने पर डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, लेकिन दोस्तों अमेरिकन बाल रोग अकेडमी कहती है कि 6 साल से कम आयु के बच्चों को सर्दी खांसी की दवाइयाँ अगर आप नहीं दें तो ही बेहतर होगा। तो अगर अकेडमी ऐसा कहती है तो ज़रूर कहीं ना कहीं इसमें कोई सच्चाई है। तो दोस्तों, ये जो दवाइयाँ होती हैं इसके बहुत ही घातक दुष्परिणाम होते हैं। इनकी संभावना बिल्कुल बनी रहती है और विपरीत परिस्थितियों में प्राकृतिक तरीकों से ही आप उपचार करें तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो जो हमारे बच्चों का इम्यून सिस्टम है वो भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनता है, और अक्सर जो बच्चों को सर्दी खांसी होती है वो इम्यून सिस्टम उससे कमज़ोर हो जाता है, जिससे बहुत सारे बैक्टीरिया बच्चों में संक्रमण करते हैं और वो उससे सर्दी खांसी हो जाती है। तो बहुत नॉर्मल है, हो सकता है। और पता नहीं कितने सारे छोटे बच्चे ऐसे ये सर्दी खांसी का शिकार होते हैं और मम्मी पापा भागते हैं डॉक्टर के पास। तो मैं भी आपको रिकमेंड करूँगी कि आप प्लीज़ इतने छोटे बच्चे को सर्दी खांसी के लिए डॉक्टर के पास नहीं लेके जाइए, आप अपनी देखभाल करिए, घर में ही आप उसकी दवाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको आज के एपिसोड में यही बताने वाली हूँ, और मैं नहीं चाहती कि आपके बच्चे को कोई साइड इफ़ेक्ट हो। तो दोस्तों, अगर आप भी ऐसा कुछ चाहते हैं तो इस एपिसोड को ध्यान से देखिए और इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट कर दीजिए। साथ ही अगर आपको कभी जानकारी पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूला करिए। तो दोस्तों, मैं बात कर रही थी बच्चों में सर्दी खांसी होने पर आप क्या करें। देखिए, बहुत सारे छोटे छोटे बच्चे, जिनको कितना भी छोटा बच्चा हो, मतलब आप न्यू बॉर्न बेबी से ले करके, अगर बच्चा 6 महीने का है, 6 महीने से 6 साल तक के बीच में आप उस बच्चे को शहद और शहद तो आप बच्चे को रोज़ दे सकते हैं, क्योंकि इससे आपके बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और ये आपका जो सुपर बग को मारने का एक बहुत बेहतर तरीका होता है। तो आप शहद अपने बच्चे को दीजिए, और शहद में अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो आप उसके अंदर थोड़ा सा अदरक और जो आपकी तुलसी पत्ता है उसका रस मिला के दे सकते हैं। अगर बच्चा 1 साल से कम का है, 1 साल का है या 1.5 साल का है, तो आप उससे अदरक मत दीजिए, आप उससे शहद और तुलसी के पत्ते का अर्क मिलाकर बराबर बराबर मात्रा में मिला के उसको पिला दीजिए, उससे उसको आराम मिल जाएगा। तो ये बहुत ही सेफ़ तरीका है, और उसको शहद आप ज़रूर दीजिए, आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। और हाँ, अगर आपका बच्चा बिल्कुल बहुत बुरी कंडीशन में है, उससे सांस नहीं ली जा रही है, उसके अंदर कफ फंस रहा है, तो आप उसको वाफ दिला सकते हैं। जबकि बच्चों को वाफ दिलाना बहुत मुश्किल होता है, स्टीम देना बहुत मुश्किल होता है, जैसे हम बड़े बच्चे को देते हैं। तो आपको क्या करना है, आप कमरे में एक बाल्टी या फिर बाथटब गर्म पानी से भर लीजिए और बच्चे को बाहों में ले करके उसी में खड़े हो जाइए। थोड़ी देर तक उसकी जो छाती में बलगम जम गया है वो थोड़ा ढीला पड़ जाएगा और छोटे बच्चे को जल्दी आराम मिलेगा। तो इसलिए स्टीम कराना उनको थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप उसमें थोड़ा ट्राई करिए। बंद जगह पे आप उसको ज़्यादा से पानी को गर्म करके आप उसे स्टीम करा सकते हैं। और जो आपका जकड़न है आपके बच्चे के अंदर, क्योंकि कफ़ का निकलना बहुत ज़रूरी होता है, तो कफ़ ढीला होकर निकलेगा इससे। और अगर कुछ बहुत ऐसा मुश्किल है, आपको लग रहा है कि एकदम ज़रूरी है अभी दवा दिलाना, तो आप पतंजलि की दिव्य धारा आती है, आप वो दिला सकते हैं। तो ये बहुत हल्की होती है लेकिन बहुत असरकारक होती है। 30 से 40 रुपए तक की आती होगी, और आप इसको सोते समय दे सकते हैं, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे के कपड़े की शर्ट की कॉलर के पास से लगाना होता है। इससे आपकी जो बच्चे की नाक बंद होगी वो भी खुल जाएगी, और थोड़ी उसको रात भर सांस लेने में तकलीफ़ नहीं होगी। तो आपका बच्चा सर्दी से भी बचा रहेगा। और जो मैंने अभी बात की कि आप शहद का इस्तेमाल करें, वो बहुत ज़रूरी है। आप अपने छोटे बच्चे को शहद दीजिए, उससे उसकी इम्यून सिस्टम भी उसका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, और उसका जो उसकी नाक है वो खुल जाएगी। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।